السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا ذی وقار صدر اجلاس اسٹیج پر تشریف فرما وہ تمام علماء امائلین قوم و ملت اور امائلین شہر جن کے نام اور مراتب سے میں واقف نہیں لیکن مجھ سے پیش رو کنوینر صاحب نے ان کے حسب مراتب ان کا تذکرہ کیا ان تمام کو میں پہلے مخاطب حاضری میں بیٹھے ہوئے میرے اپنے بزرگوں نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین ماؤں اور بہنوں آج کے اس اجلاس میں جو عظمت ناموس رسالت اور عظمت قرآن کے نام سے منعقد ہوا ہے قرآن اور صاحب قرآن کی عظمت کا تذکرہ دراصل ہماری اور آپ کی مسجدوں میں ہوتا ہے ہمارے اور آپ کے مدرسوں میں ہوتا ہے ہمارے اور آپ کے گھروں میں ہوتا ہے اور صحیح معنی تو مومن کی صبح و شام میں ہوتا ہے اور جب تک ہمارے دلوں میں یہ تذکرہ جاری رہے گا اسلام مسلمان کو دنیا کی کوئی طاقت مٹا نہیں سکتی یہ ہمارا ایمان ہے لیکن اس کے باوجود آج ہم اس عنوان پر اس کھلے میدان میں گفتگو کرنے پر کیوں آئے کیوں اس کی ضرورت محسوس ہوئی تو آپ جانتے ہیں کہ اس روئے زمین پر جینے والے بعض لوگوں کا معاملہ یہ ہے کہ وہ مسلمانوں کی اور اسلام کی حقانیت کا جو بول بالا دن بدن بڑھتا جا رہا ہے جس طرح اسلام کی حقانیت کا معاملہ ترقی پذیر ہے اس چیز سے حسد میں جلن میں تکلیف میں وہ مسلمانوں اور اسلام سے بدلہ لینے کے جذبے میں جب اندھے ہو جاتے ہیں جب وہ ہمیں تکلیف دیتے دیتے یہ سمجھ لیتے ہیں کہ ہمیں ان کا کتنا بگاڑ کر بھی سکون نہیں مل رہا ہے تو وہ بالآخر قرآن اور صاحب قرآن تک پہنچتے ہیں اس لیے کہ انہیں معلوم ہے کہ یہ ہمارے لیے ناقابل برداشت ہے میں یہ بات آپ کے سامنے اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ ہمارے اپنے جو یہاں عمائدین بزرگ علماء وغیرہ بیٹھے ہوئے ہیں یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مقامات آپ کے فضائل اور آپ کے مراتب کا تذکرہ مقرر آپ کے سامنے کریں گے لیکن میری اپنی گفتگو کا زیادہ تر حصہ صرف اسی پس منظر سے جڑا رہے گا کہ بلاخر ان لوگوں کو جو تکلیف ہے اس تکلیف کے سلسلے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے یا ہمارے سامنے کیا امکانات ہو سکتے ہیں میں اسی پہلو پر زیادہ بات کرنا چاہوں گا بھائیوں سب سے پہلی بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بات قرآن میں یہ بیان فرمائی کا وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ زندگی میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہی بہت سارے دنیا میں ایسی باتیں ہوتی ہیں جو ہمارے لیے ناگوار ہوتی ہیں لیکن اللہ تعالیٰ شر سے خیر کا پیغام ہمیں ضرور دیتا ہے زندوں سے مردوں کو اللہ تعالیٰ نکالتا ہے یعنی مومن کے پیٹ میں کافر کو نکال دیتا ہے اور مردوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ زندوں کو نکال سکتا ہے آج ہمیں اس واقعے کو ان واقعات کو اسی نظر سے دیکھنے کی ضرورت ہے کچھ زندوں میں مومنوں میں پیدا ہوئے لیکن مردہ بننا پسند کیے تو اللہ نے مرنے دیا اللہ تعالیٰ کو کسی کی ضرورت نہیں ہے اسلام کو کسی کی ضرورت نہیں ہے مسلمانوں کو ایسے مردوں کی ضرورت نہیں جو ایمان کی دولت کو گوا کر کفر کی موت مرنا چاہتے ہیں اور وہیں یہ یقین لے کر اپنی زندگی میں جینے کا سلیقہ سیکھیں
कि आज जिनके पास ईमान की दौलत न होने की वजह से आज दुश्मन बने हुए हैं, अगर हम अपने ईमान में खड़े रहेंगे, इन्हीं मुर्दों में से अल्लाह तबारक व तआला जिंदों को निकालेगा। है आया यूनिश तातार के अफसाने से, पासबा मिल गए काबे को सलम खाने से, इस मुल्क की ये तारीख देखेगी कि हम हमारे आबा व अजदाद ने जिस तरह इसी मुल्क के होते हुए इस दीन को अपने सीने से लगाया है, इन बुरे वाकियात के बाद बिलाखिर यहीं से इन्हीं में से इस दीन के मुहाफिजीन यकीनन पैदा होंगे इंशाअल्लाह। भाइयों, आज एक बात आप याद रखो, आपको इस नाहिये से खुश होना चाहिए कि आज दुनिया के अंदर मुसलमान दूसरी बड़ी अक्सरियत है ईसाइयों के बाद, इस मुल्क के अंदर मुसलमान दूसरी बड़ी अक्सरियत है हिंदुओं के बाद, लेकिन इसके बावजूद आज किसी और मजहब के मुकद्दसात को, किसी और मजहब के पैरोकारों को, किसी और मजहब के पेशवाओं को, किसी और मजहब की किताबों को, किसी और मजहब की अपनी तालीमात को उस कदर नशाना नहीं बनाया जा रहा जिस कदर ज्यादा इस्लाम को नशाना बनाया जा रहा। आपको खुश होना चाहिए कि ये आपके बरहक होने की दलील है कि आपका हक उनसे हजम नहीं हो रहा है तो वो आपकी दुश्मनी पे उतर आए हैं। यहां से आपके लिए खुशी का एक पहलू यह निकल कर आता है कि आप दीने बरहक पर हैं, इसीलिए जो इसे अपना नहीं सकते वो इसे मिटा नहीं सकते, तो बिलाखिर अपने सीने की जो आग है वो अपनी जबान पे लाके उसे बुझाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इससे कुछ होगा नहीं। ये हक्कानियत इस्लाम की वो दलील है, ये बात हम और आपको पहचाननी चाहिए। भाइयों, अगली बात जो आपके सामने मैं कहना चाहता हूं ये कि ये बात आप याद रखें कि इस्लामी शरीयत की नजर में जो आदमी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करे, जो आदमी कुरान करीम की तौहीन करे, उसकी सजा बिना किसी तवज्जो के आप साफ लफ्जों में सुन लें कि वो इस्लाम की नजर में वाजिबुल कत्ल है, उसकी सजा कत्ल है इस्लाम की नजर में। वो मुसलमान होगा, वो मुर्तद हो जाएगा, वाजिबुल कत्ल करार पाएगा। और अहले इल्म बैठे हैं, मैं जिम्मेदारी के साथ ये बात कह रहा हूं कि अहले इल्म के अहले इल्म की तहकीक की रोशनी में अगर गैर मुस्लिम होकर भी तौहीन इस्लाम के बजाय तौहीन नबी या तौहीन कुरान के जुर्म का मुर्तकिब होता है तो ऐसा आदमी इस्लाम के नजर में काबिले मुआफी नहीं है। ये पहली बात आप याद रखें। क्यों क्यों? अल्लाह ने कहा इन्ना अरसलना का शाहिद व मुबशिर व नदीर लितुमिनु बिल्लाह व रसूलिह व तुअज़िरूह व तुवक्किरूह व तुसब्बिहूह बुकरतन व असीला। इस आयत की तफसीर तशरीह में अगर आप जाएं, मुख्तसर अल्फाज में अल्लाह ताला ने दो हिस्से बता दिए। एक अल्लाह ताला ने बताया कि नबी को अल्लाह ने भेजा है तो नबी का मुकाम, नबी का काम, नबी का एहसान उम्मत पर क्या है, और दूसरे हिस्से में अल्लाह ताला ने यह बता दिया कि इस एहसान के बदले में इस नबी का इंसानों पर हक क्या है। इस्लाम यह कहता है कि ये नबी सारी कायनात के नबी हैं, ये हर मजहब के नाम लेवा के नबी हैं। अल्लाह ताला ने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा, तमाम इंसानों के लिए, जिन्नों के लिए रसूल बनाकर भेजा है। अब तुम्हें इस दुनिया में इम्तिहान के लिए, आजमाइश के लिए पैदा किया है, ईमान लाते हो फरमा बरदार करार पाओगे तो वो बशीर है तुम्हारे लिए, मुबशीर है तुम्हारे लिए, खुशखबरी सुनाने वाले हैं तुम्हारे लिए। और अगर ईमान नहीं लाते, दुनिया में इम्तिहान है, कुफर पे बाकी रहना चाहते हो, वो नजीर है तुम्हारे लिए, वो डराएंगे तुम्हें तुम्हारे भयानक अंजाम से। तुम्हें इसका तो इस दुनिया के अंदर इख्तियार है कि तुम नबी पर ईमान लाओ ना लाओ, तुम अपनी आखिरत संवारने न संवारने के सिलसिले में अपना फैसला ले सकते हो, लेकिन दुनिया के किसी इंसान को इस नबी की शान में गुस्ताखी या तौहीन की इजाजत इस्लाम ने नहीं दी है। आप नबी की तालीमात कबूल ना करें, इस्लाम आप पे मुसल्लत नहीं होता, ला इकराह फी दीन। लेकिन इस्लाम यह कहता है कि आप नबी की तालीमात कबूल ना करके गैर मुस्लिम रहते हैं, रहते हुए भी आपको तौहीन की इजाजत नहीं दी जा सकती। इसीलिए यह बात याद रखें, इस्लाम की नजर में यह मसला साफ है कि यह जुर्म इस्लामी शरीयत की नजर में नाकाबिले मुआफी है। इसीलिए अगर मुस्लिम हुकूमत इस्लामी हुकूमत होगी, उस इंसान को उसके जुर्म की सजा मिलेगी, उस इंसान को उसके जुर्म की सजा मिलेगी। मैं यहां एक मसले की वजाहत कर देना जरूरी समझता हूं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ऐसा हुआ
एक साहब थे सहाबी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चहीते सहाबी, नबीना सहाबी। और हक बात तो यह है, किताबों में पढ़कर देखे तो पता चलता है कि गुमनाम सहाबी, उनका नाम भी नहीं पता। नबीना थे, उनके पास एक लौंडी थी, शरह से तशरीहात से पता चलता है यहूदिया थी वो लौंडी थी। अल्लाह ने दो प्यारे बच्चे उसी लौंडी के बतन से, पेट से उस सहाबी को अता किए थे। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा बयान फरमाते हैं, बच्चे क्या थे, दो मोती थे, बड़े खूबसूरत बच्चे थे। लेकिन वो खातून जो गैर मुस्लिम थी, जो यहूदिया थी, अल्लाह के नबी की शान में गुस्ताखी करती थी। सहाबी ने पहले टोका, दोबारा टोका, सिबारा टोका। जब एक दिन वो अल्लाह के नबी की शान में गुस्ताखी करने से बाज न आई तो नबीना थे, अपने हाथ में एक हथियार मैसर आया, वही उठाया, उस औरत को सोते हुए देख कर उसके पेट पे रखा, अपने आप का वजन उस पर डाल दिया और वही उसको खत्म कर दिया। सुबह हुई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला मदीने में एक औरत का कत्ल हुआ है। अल्लाह के नबी ने पूछा, जिसने भी कत्ल किया हो मेरा हुक्म है वो सामने आ जाए। नबीना सहाबी खड़े हुए, कहा अल्लाह के नबी कुछ मामला नहीं था, ये खातून मेरे लिए बड़ी मददगार थी, इसके जरिए अल्लाह ताला ने मुझे दो प्यारे बच्चे दिए थे, लेकिन इसने आपकी शान में गुस्ताखी की, मुझसे बर्दाश्त ना हुआ तो मैंने इसका खातिमा कर दिया। अल्लाह के नबी ने सारा माजरा सुनकर फैसला सुनाया कि इस खातून का खून बहा, यानी खून का बदला नहीं लिया जाएगा, इसका खून जाय होगा, इसलिए कि नबी की तौहीन, नबी की गुस्ताखी करने का अंजाम इस्लाम की नजर में यही है, चाहे करने वाली यहूदिया ही क्यों ना। मैं ये बात क्यों बताना चाहता हूं, आज हम जिस दौर में जीते हैं मेरे भाइयों, मुकद्दसात इस्लाम के तहफ्फुज का मामला हमारे और आपके दरमियान में नजरियाती इख्तिलाफ का मसला बनता नजर आ रहा है। बड़े अफसोस के साथ कहता हूं कि मुसलमानों में से जो तालीम याफ्ता बाज हजरात नजर आते हैं, उनमें से बाज के जो जहनों में शुबू को शुबहात हैं, वो कहते हैं अल्लाह को गाली देने वाले की सजा कत्ल नहीं है, नबी को गाली देने वाले की सजा कत्ल। वो कहते हैं नबी ने अपनी साहब के लिए जिंदगी में कभी बदला नहीं लिया, तो क्या उनके गुस्ताख की हम जान ले लेंगे। आज उनको यह बात समझने की जरूरत है, देखो अलैहिन ने लिखा है अगर नबी बाहयात होते और नबी अपने हक को खुद खत्म कर लेते, दस्तबरदार हो जाते, नबी चाहते तो अपने गुस्ताख को माफ करने का इख्तियार रखते, लेकिन नबी की जिंदगी के बाद उम्मतियों के हाथ में यह इख्तियार नहीं है। क्यों नहीं है, कहा इसलिए कि नबी अलैहि सलातु वस्सलाम की जात का एहतराम, आपका तकद्दस, आपका मुकाम, आपका रुतबा दरअसल अल्लाह तबारक व तआला के उस दीन बरहक की अलामत है, वो हुज्जत है जो इंसानों पर कायम करने के लिए अल्लाह ताला ने भेजी है। अगर नबी की तौहीन करके उसके एतबार को ठेस पहुंचाई जाएगी, ये नबी के हक में जुर्म नहीं है, पूरी इंसानियत के हक में जुर्म है। यह अलैहिन ने लिखा है मेरे भाइयों, समझो मेरी बात, अलैहिन ने लिखा है कि अगर कोई आदमी नबी की गुस्ताखी करता है तो यह एक नबी का गुस्ताख नहीं, पूरी इंसानियत का मुजरम है। क्यों, कहा इसलिए कि ये नबी और नबी का पैगाम सारी इंसानियत की अमानत है। नबी की शख्सियत का तकद्दस, एहतराम, मुकाम बाकी रहेगा, उनके लाए हुए पैगाम का तकद्दस, मुकाम और एतबार बाकी रहेगा। अगर कोई अपनी जबान से उनके मुकाम को, उनके मर्तबे को घटाने की कोशिश करेगा, चेजाए के तौहीन करे, तो सबसे बड़ा नुकसान यह होगा कि सारी इंसानियत के लिए एतबार का जो मरकज था वो मरकजियत खत्म हो जाएगी। इसलिए नबी का गुस्ताख, एक नबी का गुस्ताख नहीं, पूरी इंसानियत का मुजरिम है, ये इस्लाम कहता है। मेरे भाइयों इसीलिए ये बात याद रखो, अगर इस मुस्लिम हुकूमत होगी उनकी सजा जो इस्लाम ने मुतय्यन की है वो मिलेगी। लेकिन हम जानते हैं कि हम जिस मुल्क में रहते हैं वहां इस्लामी कानून नहीं है, और ये बात याद रखो हम अहले इल्म मुसलमान, हम अपनी मोहब्बत में भी और हम अपनी दुश्मनी में भी रब्बुल जलाल की तालीमात और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत से आजाद नहीं हुआ करते। हम अपनी मोहब्बत और अकीदत में भी नबी की तालीमात के पाबंद होते हैं, और उनकी रोशनी में हमारा अपना यह मानना है कि हम अपनी आवाज नबी के दिफा में बुलंद करते रहेंगे, लेकिन कानून को अपने हाथ में लेने की वो गलती नहीं करेंगे। इस्लाम ने हमें यही सिखाया है। यहां कुछ बातें मैं कहना चाहूंगा, हम यहां इस मुल्क के बाशिंदे हैं तो कुछ बातें यहां इस स्टेज से हुकूमती इदारों तक पहुंचनी चाहिए।
उनमें से एक दो बातें मैं अपनी अपने अल्फाज में रखना चाहता हूं। पहली बात याद रखो, हुकूमत कहती है कि जमहूरियत में इजहार राय की आजादी होती है, फ्रीडम ऑफ स्पीच होती है, आदमी को अपनी बात रखने की छूट होनी चाहिए, आजादी होनी चाहिए। दुनिया वालों, जमहूरियत के इसी उसूल को अगर मानते हो, सियासतदानों के दरमियान भी ये तसव्वुर है हम एक दूसरे को कंडम करेंगे, एक दूसरे की फैमिली तक नहीं जाएंगे, ये है सियासतदानों की अपनी। पार्लियामेंट में एक दूसरे से बात करेंगे लेकिन जबान गैर पार्लियामेंट्री नहीं होनी चाहिए, तुम्हारे पास पाबंदी है, इजहार राय की आजादी है लेकिन उसके अंदर भी पाबंदी तुमने रखी है। और सच तो यह है कि आजादी ये कामिल भी आमिर पाबंद है कुछ कानूनों की, आजादी ये कामिल भी आमिर पाबंद है कुछ कानूनों की। हर कैद चमन से आजादी, आजादी ये नेक अंजाम नहीं। हम ये बात हुकूमत के कानों तक पहुंचाना चाहते हैं कि फ्रीडम ऑफ स्पीच का मतलब ये नहीं है कि मन चाही बात, मन मानी बात जो चाहे कहता पड़े, बेलगाम आप छोड़ दें। आपने लगाम कसी है, आपने हर जगह के लिए कुछ साबिते रखे हैं, यहां भी फ्रीडम ऑफ स्पीच के दायरे में रखते हुए आप इसकी इजाजत दें। कोई गैर मुस्लिम इस्लाम कबूल नहीं करता, वो कहता है मैं इस दीन को नहीं मानता, उसे इजाजत है अपनी बात यह कहने की, लेकिन फ्रीडम ऑफ स्पीच का यह मतलब नहीं होगा कि नबी की शान में गुस्ताखी करे। दूसरी बात याद रखो भाइयों, इस हुकूमत के सामने एक बात यह भी रखने की जरूरत है कि दुनिया में जमहूरियतों में हुकूक की बात की जाती है, सुभान अल्लाह ये कैसा जुल्म है, या इंसानों के हुकूक की बात होती है, चोरों लुटेरों के हुकूक की बात होती है, यहां जानवरों के हुकूक की बात होती है, यहां तंजीमें कायम है जो मुख्तलिफ लोगों के हुकूक की हिफाजत की बात करती हैं, और हुकूमतें कहती हैं हर एक के हुकूक की हिफाजत की हम अलमबरदार हैं, हमारा यह आवाज है कि अगर सबके हुकूक की हिफाजत हो सकती है, सारी इंसानियत के मोहसिन के हुकूक की हिफाजत के लिए कोई कानून क्यों नहीं बन सकता, क्यों नहीं बन सकता। यहां जानवरों के हुकूक का आपको दर्द है, यहां चोरों उचकों के हुकूक का आपको होता एहसास है, यहां कातिलों जानियों मासूम बच्चियों के साथ बलात्कार करने वालों के हुकूक के लिए आवाज उठाई जाती है, इंसानियत के मोहसिन के हुकूक के लिए आपके पास कोई जगह नहीं। यह कैसा मैयार है जिस मैयार पे आप फैसले चलाते हैं। भाइयों, हुकूमत के सामने ये बात उठाने की जरूरत है और एक बात यह भी कहने की जरूरत है, चलो तुम नबी को नहीं जानते होगे, हालांकि ऐसा नहीं, अल्लाह ने कहा यहूदियों के बारे में और यही हकीकत एक बड़ी तादाद की है, अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यारिफूनहु कमा यारिफून अबनाअहुम, हमने जिन्हें किताब दी है वो इस नबी को वैसे ही पहचानते जैसे अपने बच्चों को पहचानते, ये पहचानते। लेकिन चलो तुम मानना नहीं चाहते, तुम उनके हुकूक के तौर पर नहीं तो कम अज कम हमारे हुकूक के तौर पर तो कानून बनाओ इस मुल्क के अंदर। क्यों? इसलिए कि तुम जानते हो हम इस मुल्क के शहरी हैं तो हमारे हुकूक का ख्याल रखना तुम्हारा फर्ज बनता है, तुम ऐवान हुकूमत में बैठे इसलिए हो कि हमारे हुकूक का तहफ्फुज कर सको, और अगर यही तुम जानना चाहते हो तो आज ये बात हमारी तरफ से ले लो, आज लिख कर दे देंगे, मुसलमान कौम का एक बच्चा भी इससे पीछे नहीं हटेगा, लिख कर ले लो, हमारी जान हमारा माल हमारी इज्जत हमारी आबरू से बड़ा मसला हमारे लिए नबी पाक की इज्जत और आबरू का है। अगर हमारी जान के लिए कानून बना सकते हो, हमारी इज्जत के लिए कानून बना सकते हो, तो इन सबसे बढ़कर तुम्हें प्यारे नबी की इज्जत आबरू के लिए कानून बनाना पड़ेगा, और ये आवाज हमें यहां से उठानी पड़ेगी। मेरे भाइयों देखो, ये बात याद रखो, हम जिस मुल्क के अंदर जीते हैं ना, यहां झूठ भी अगर जोर से बोला जाता है तो लोग मान लेते हैं, यही तो हो रहा है ना पिछले आप देख रहे 10-12 साल से, झूठ सच हो गया इसलिए कि चैनल झूठ ज्यादा बोलते सच बोलने वाले की आवाज को दबाना चाहते। ऐसे मुल्क में सच बोलने वाले बोलते रहो बोलते रहो बोलते रहो, यहां तक कि वो नहीं जो अपने कानों में उंगलियां रखे बैठे हैं, ये बहरे भी होंगे तो इन्हें सुनना पड़ेगा कि हमारी नजर में नबी का मुकाम कुरान का मुकाम हमारे सारे हुकूक से ऊपर है, और अगर ये हुकूमत हमारे हुकूक की पाबंद है तो फिर इन हुकूक की हिफाजत के लिए भी कानून तुम्हें बनाना पड़ेगा। और इसके लिए मैं गुजारिश करूंगा आपका ये सूबा तेलंगाना
اللہ کے فضل و کرم سے مسلم قوم کے حقوق کے تئیں نسبتاً بہتر شناخت اور پہچان رکھتا ہے. ہمارے شہر کے جو ایم ایل اے ایم پیز ہیں یا ان کے علاوہ جو دیگر حضرات ہیں جن کی پہنچ مقتدرہ تک ہے, مقننہ تک ہے, ان لوگوں کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اندرونی طور پر چینل پہ نہیں, اخبار میں نہیں, ایسی مجلسوں میں نہیں, وہ کام کریں تو جا کر لیجسلیٹر سطح جائیں, قانون کے دائرے میں اندر سے بات کریں, ایسے قوانین بنانے کی کوشش کریں. ریاستیں بہت سارے قوانین بنانے میں آزاد ہیں, کم از کم ریاست کی سطح پر تو قانون بن ہی سکتا ہے, اپنے صوبے کی سطح پہ قانون بنانے کی کوشش کریں. میرے بھائیو ایک بات اور میں آپ کے سامنے ذکر کر دینا چاہتا ہوں, میری یہ جو بات ہے ابھی میں کہہ رہا ہوں, اس بات کو ایک مشورہ سمجھیں, اس بات کو ایک گزارش سمجھیے. میں ایک اگلا سے طالب علم یا اس عمر کے ایک چھوٹے سے بچے کی حیثیت سے ایک چیز بڑی شدت سے محسوس کر رہا ہوں. پرانا دور تھا کہ اگر ملک میں کوئی احتجاج ہوتا اس احتجاج کا دباؤ مقتدرہ پہ پڑتا تھا اور مقتدرہ دباؤ میں آ کر کاروائی کرنے پہ مجبور ہوتی تھی. یہ ہوتا تھا, یہ تھا, اور آج کیا ہو رہا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی پہ گستاخی, گستاخی پہ گستاخی. پچھلے 15 سے 20 سال کے اندر آپ دیکھیں ظالموں نے گستاخی پہ گستاخی کی اور کرنے کے بعد مسلمانوں نے پورے ملک میں احتجاج کیا, لیکن کیا ہوا بھائیوں؟ کیا ظالموں کو واقعی سزا ملی؟ بہت سارے لوگوں کو صرف گرفتار کیا گیا, چند دنوں کے بعد بیل پہ ان کی رہائی ہو گئی. آج کسی مسلمان کو پتا ہے ان میں سے کسی ظالم کو واقعی سزا ہوئی؟ آپ میں سے کسی کو پتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوا بھائیو ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ہم وہ نہ کر سکے جو شریعت نے کہا ہے تو جو ممکن ہے وہ کر رہے ہیں, تو کیا اس میں ہمیں ہمارا مقصد حاصل ہو رہا ہے؟ آج میں ایک بات محسوس کرتا ہوں, میرے احساس کو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں, ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ ظالموں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ نبی کی گستاخی ان کا پولیٹیکل کیریئر بنانے کی سیڑھی بنتی جا رہی ہے. یہ اس ملک کی بہت بڑی بات ہے, سمجھنے کی کوشش کریں. سبحان اللہ, میں کبھی کبھار ایک بات محسوس کرتا ہوں کہ اس ملک کی اتنی بڑی تاریخ ہونے کے باوجود آج بھی یہ اپنی قوم کو اکٹھا کرنے کے لیے مسلمانوں سے ڈرانے پہ مجبور ہیں, اور آج بھی یہ صورتحال ہے کہ یہ مسلم کے خون, مسلم کو گالی دیے بغیر, اسلام پہ الزام لگائے بغیر اور توہین رسالت یا توہین قرآن کے بغیر اپنی سیاست کی دکان بھی نہیں چمکا پا رہے. یہ ان کی حالت کو, ان کی اپنی کمزوری کو بتاتا ہے. لیکن جو بات میں اصل میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ بھائیوں اگر صورتحال ایسی ہے کہ ہمارے احتجاجات کو کوئی آدمی یہ سمجھ رہا ہے کہ کوئی کام نہیں, نبی کی شان میں کوئی گستاخی کر دو ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں, مسلمان خود پورے ملک میں اسے پھیلا دیں گے اور اس کے بعد مجھے ایک فیم ملے گا, مجھے ایک شہرت ملے گی, زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا میں اریسٹ ہو جاؤں گا, چند دن کے بعد بیل ہو جائے گی, اور بیل ہونے کے بعد ایسے ظالم اور بدتماش بھی اس ملک کے اندر ہیں کہ ایسے ظالموں کا جیل کے دروازے پہ آ کے استقبال بھی کرتے ہیں. ایسی صورت میں ہم عمائدین ذمہ داروں کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم یہ سوچیں کہ اگر ہم احتجاج کی راہ پہ نکل کر فائدہ نہیں کر پا رہے ہیں تو پھر ہمیں کون سے راستے سے اس کا تدارک کرنا چاہیے. اگر ہم ظالموں کا ہاتھ روک نہیں پا رہے ہیں اور اسے وہ اپنی سیاست کی سیڑھی بنا رہے ہیں تو پھر ہمیں اتنی سمجھداری دکھانی چاہیے کہ ہم ایسی کوئی کارروائی کریں کہ ظالم کے ہاتھ کو, اس کی زبان کو روکا جا سکے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہمارے جذبات کسی اور کی سیاست چمکانے کا ذریعہ بن جائے. اس مسئلے پہ ہم عمائدین کو غور کرنے کی ضرورت ہے. ایک گزارش میں اپنے نوجوان بھائیوں سے کرنا چاہتا ہوں, دیکھو ایک بات یاد رکھو, ہمیں اپنے ماں باپ کی گالی برداشت ہو جاتی ہے, شریف آدمی کسی کو گالی برداشت نہیں کرتا, شریف آدمی کو آپ اسے گالی دے برداشت نہیں ہو, ماں باپ کی گالی تو اس کے لیے قیامت ہے, لیکن نبی کے لیے برا بھلا کہنا وہ سوچ بھی نہیں سکتا, سن بھی نہیں سکتا, برداشت بھی نہیں کر سکتا. ایسی حالت میں جب یہ سنتا ہے کہ فلاں نے نبی کی شان میں گستاخی کی تو ہمارا نوجوان ایک کام کرتا ہے, وہ کام کیا ہے معلوم؟ نبی کی محبت میں کرتا ہے, یہ مجھے اچھی طرح سے معلوم, نبی کی محبت میں کرتا ہے, پوری قوم میں پھیلاتا ہے کہ دیکھو فلاں نے نبی کی شان میں گستاخی کی, فلاں نے نبی کی شان میں گستاخی. مقصد کیا ہے؟ مقصد اس کا یہ ہے کہ نبی کی اس گستاخ کے بارے میں قوم کے اندر بیداری آئے,
लेकिन भाइयों एक एक तालिबे इल्म की हैसियत से गुजारिश करना चाहता हूँ, ये तरीका मुफीद नहीं मुजिर है, ये तरीका नुकसानदेह है। इस तरीके के बारे में जरा नजर सानी करो, क्या हम में हमारे घर में हमारे खानदान में किसी के साथ कुछ बुरा हो जाए तो उसका इंतकाम बदला लेने के लिए सारे मुल्क में हम उस खबर को आम करेंगे? हम तो कोशिश करेंगे जिस रास्ते से इसको रोका जाता है वहां जाएंगे। तरीका ये ना हो, आप में से किसी को किसी के बारे में पता चले तो क्या करें? आए अपने कौम के जिम्मेदारों के पास लेकर आए, नौजवानों में उसे न फैलाए। देखो बात मेरी समझो, नबी के सिलसिले में कोई दो राय नहीं, लेकिन बात यही कि जालिमों ने यह समझ लिया है मैं ये ट्वीट कर दूंगा बाकी मुस्लिम नौजवान पूरा काम कर देंगे, वो खुद पूरे मुल्क में मशहूर करते। हम ये होने नहीं देंगे, हम ये होने नहीं देंगे, लेकिन जालिमों को ऐसे ही नहीं छोड़ेंगे, जालिमों को ऐसे ही नहीं छोड़ेंगे। तरीका क्या होना चाहिए? एक हमारे अपने इलाके के अंदर अगर अल्लाह ना करे महबूब नगर में ऐसा कोई गुस्ताख पैदा हुआ कल भी, तरीका क्या? आप महबूब नगर में ना फैलाए, आप अपने इन जिम्मेदारों के पास आए, और इन जिम्मेदारों की जिम्मेदारी बनती है एक कॉन्फ्रेंस के लिए आपने कमेटी बना दी, ऐसे एक एक जालिम के पीछे के कमेटी लगा दे जो उसका पीछा उस वक्त तक करेंगे जब तक कानून में मौजूद इम्कान के हद तक उसे सजा नहीं दिलवा दी जाती। आज ये सच्चाई है, हम बहुत ज्यादा होते एहतजाज करते मेमोरेंडम दे देते या ज्यादा से ज्यादा अरेस्ट करवा देते, उसके बाद आप बताएं दयानत से हम में से कोई ऐसे जालिमों के केस की आखिर तक पैरवी कर रहा है? हम क्या उनको उनके कैफर किरदार तक पहुंचा रहे हैं? हम क्या उनको उनके अंजाम तक पहुंचा रहे हैं? यह हमसे हो रही कोताही है ला इल्मी में, या फिर यह कि हमारा जहन वहां तक जाता नहीं। इसलिए भाइयों इस मामले को संभालने की कोशिश करें। वक्त काफी ले लिया मैंने, दो बातें सिर्फ मुख्तसर दो दो मिनट की करके खत्म करता हूं। एक बात आपसे ये कहूंगा, देखो भाइयों इस्लाम हमें यह सिखाता है हमारे अंदर इस्तेआत जितनी है हम उतनी इस्तेआत करेंगे, इस्तेआत भर हम नबी का दिफा करेंगे या ऐसे जालिमों को उनकी सजा दिलवाने की कोशिश करेंगे, लेकिन हमारी इस्तेआत से पहले भी, हमारी इस्तेआत के साथ भी, हमारी इस्तेआत के बाद भी रब दुल जलाल अपने रबी अपने नबी का बदला जरूर लेता है। आप तारीख पढ़कर देंगे, वक्त इजाजत नहीं देता कि मैं वाकियात सुनाऊं आपको, लेकिन आप तारीख पढ़कर देखें, तारीख बताएगी कि हर गुस्ताख को अल्लाह ताला ने देर सवेर जरूर इजाजत दी। हमारा आपका मिजाज आमतौर पर जल्दबाजी का है, अल्लाह ताला के पास है फमहिल काफिरीन अमहिलहुम रुवैदा, आप जरा काफिरों को मोहलत दीजिए कि हम भी जरा उनको मोहलत देते हैं। अल्लाह ताला के पास देर सवेर जालिमों की पकड़ जरूर होती है, और नबी के गुस्ताख तो वो अपने मुंह की खाते हैं, वो देखते जरूर है। इजाजत वक्त इजाजत नहीं देता कि मैं वाकियात सुनाऊं, लेकिन एक बात कहना चाहता हूं कि बहुत सारे भाई कभी कहते हैं हम कुछ नहीं कर पा रहे, क्या करें? आप इम्कान के हद तक करें, और नहीं होता तो हाथ उठाकर दुआ करें कि अल्लाह ताला इनके लिए काफी हो जाए। रब ने कहा इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन, अल्लाह ने कहा कि हम ऐसे मजाक उड़ाने वाले ऐसा ठट्टा करने वालों के लिए काफी है, ऐ मोहम्मद तुम्हारी तरफ से मैं दिफा करूंगा, ये अल्लाह का वादा है। आप देखो एक जालिम ने कुरान को बदलना चाहा, अल्लाह ने उसे बदल दिया, उसने अपनी जान बचाने की दुहाई दी, अल्लाह ने कहा जान तेरी रख ले ईमान मेरा वापस दे दे। आप ये बात समझिए, मैं एक बात अक्सर कहता हूं हम मुस्लिम कौम बहुत सारे मसाइल में जाहिर परस्त हैं, उसकी गर्दन उड़ जाती उसका बड़ा नुकसान नहीं था, उसका ईमान छिन गया या उससे बड़ी सजा है अल्लाह ताला की तरफ से उसके हाथ में, हालांकि उसका ईमान उस वक्त भी नहीं था जब उसने अपने कुफर का ऐलान नहीं किया था, वो तब भी मुसलमान नहीं रहा था, लेकिन उसने खुद अपने आप से आगे बढ़कर तस्लीम किया, ईमान की दौलत भी मैं गवा रहा हूं, अल्लाह ने उसी के मुंह से कहलवाया, ये इससे बड़ी अल्लाह ताला की सजा उसके लिए क्या होगी? और जो सजा आखिरत में होगी वो अल्लाह ताला ही जानता है। भाइयों आखिरी बात कहना चाहता हूं, और वह आखिरी बात यह है, देखो नबी अलैहिस्सलाम के इन गुस्ताखों का मुकाबला कैसे की जाए? प्यारे नबी की सीरत को लोगों में फैलाओ पढ़ाओ मेरे भाइयों। देखो आज अगर अब्दुल्ला साहब अब्दुल रहमान साहब सलीम साहब चांद साहब फलां साहब अगर अच्छे मामलात वाले हो जाए ना, एक गैर मुस्लिम कहेगा अब्दुल्ला साहब का नबी ऐसा नहीं हो सकता, सलीम साहब का नबी ऐसा नहीं हो सकता, फुला साहब का नबी ऐसा नहीं हो सकता। आज हम और आप अगर नबी अलैहिस्सलाम की तालीमात पे चलने वाले हो जाएं, हमारी तिजारतें हमारे मुआमलात हमारी सुबह शाम नबी की तालीमात का नमूना अगर हो जाए ना, इससे ज्यादा जबरदस्त जवाब इन जालिमों का कुछ नहीं हो सकता।
आपको पता है इस इस्लाम में, इस मुल्क में इस्लाम सबसे पहले मालाबार के इलाके में ताजिरों के जरिए दाखिल हुआ था। वो कैसे हुआ था पता है? अरब के ताजिर पहले आते थे, धोखेबाज थे, डंडी मारते थे, तिजारत में जुल्म करते, सब कुछ करते थे। एक नबी की तालीमात ने उन्हें ऐसे रोशन किया कि उस रोशनी ने उनको ही नहीं हिंदुस्तान पर रोशनी का दरवाजा वहां से खोल दिया। भाइयों, अगर इस्लाम की तालीमात मेरी और आपकी सुबह शाम में आ जाए, मेरी और आपकी जबान, मेरे और आपके हरकत और सकनात में आ जाए, हमें दिफा करने की जरूरत नहीं। इस मुल्क का आम शहरी कहेगा कि जिसके उम्मती ऐसे हो उनका नबी ऐसा नहीं हो सकता। ये असल में हमारे और आपके करने का काम, ये तो हम कर ही सकते हैं। और यही पैगाम देते हुए मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करता हूं। और इस शहर के तमाम अमाइदीन जिम्मेदार, और ये जो तहफ्फुज़े नामूस रिसालत और तहफ्फुज़े कुरान के नाम पे कमेटी बनी है, उसके तमाम मुतअल्लिकीन जिम्मेदार का शुक्रगुजार हूं कि मुझ तालिबे इल्म को आपने यहां मदऊ किया और ये मौका दिया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में उनके एहसानात का जो बोझ हम पर है उसकी अदना सी अदना सी अदना सी कोई एक चीज अल्लाह के नबी के दिफा के हक में कहने के अल्लाह ताला ने मौका दिया, इसका मौका आपने दिया, इस पर मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह हम और आपको नबी का सच्ची उम्मती बनने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।